देखो गाइस, मेरा पास एक तो म्यूज़िक प्लेयर है और इसमें क्या हो रहा है, इसमें एक चैनल में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है और दूसरा चैनल में साउंड आ रहा है। ठीक है, तो आप लोग को दिखा देंगे। यहाँ पर मैं पावर चालू है, यहाँ पर इस बीच में स्पीकर रखा हुआ, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो, एक स्पीकर का वायर ये वाला है, एक स्पीकर का, और दूसरा स्पीकर का वायर यहाँ पर है। देखो यहाँ पर दूसरे स्पीकर का वायर जैसे दे रहा हूँ, यहाँ पर कोई भी कनेक्शन नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है, ठीक है ना। और यहाँ पर बात करेंगे तो इसको देंगे तो यहाँ पर से साउंड आएगा, देख पा रहे हो। और यहाँ पर आ जाता है और ज़्यादा यहाँ पर साउंड आने लगा, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे इसके अंदर क्या हुआ है। और मशीन को पहले से खोल के रखे हैं। यहाँ पर इस मशीन का एक प्रॉब्लम होता है, 44-40 का आईसी लगा हुआ रहता है। इसमें से कोई भी वजह से यदि आपका तार सड़ जाता है तो आईसी कट जाता है। तो आप लोग को ध्यान में रहना चाहिए, स्पीकर के तार आपस में शॉर्ट नहीं होने चाहिए। स्पीकर के तार आपस में शॉर्ट हो गया तो आईसी हो जाता है। तो फिलहाल यहाँ पर मैं दूसरा जो चैनल का जो साउंड है वो तो बिल्कुल ही नहीं आ रहा है। और यहाँ पर मैं कोई मैकेनिक मिस्त्री काम किया हुआ है। यहाँ पर माचिस का बक्सा है, क्या पता इसके अंदर क्या है, देखता हूँ। वो अच्छा, इसके अंदर एक ब्लूटूथ डोंगल लगा हुआ है, ब्लूटूथ डोंगल लगा हुआ है। पुराना सिस्टम होगा, इसमें ब्लूटूथ नहीं है तो ब्लूटूथ अलग से लगाया है। और यहाँ पर मैं आईसी का हिटसिन में हाथ देके देख रहा हूँ तो हमको नॉर्मली लग रहा है आईसी यहाँ पर शॉर्ट नहीं हुआ, लग रहा है कहीं से भी तार पंच हो गया होगा या नहीं तो कहीं से भी तार खुल गया होगा। चलो देखते हैं और क्या होता है, ठीक है। इसको तो साइड कर देता हूँ। यहाँ पर से देख पा रहा हूँ, यहाँ पर एक वायर यहाँ पर खुला है, वो किसका है शायद हमें नहीं पता, तो हम लोग देखूँगा। शायद यहाँ पर मैं कुछ SD कार्ड का ही होगा, फंक्शन होगा ये। चलो हटा दो। यहाँ पर हम लोग को जो लेफ्ट राइट ग्राउंड है यहाँ पर ठीक जोड़ा हुआ है। और यहाँ पर मैं देखेंगे एक बार और कौन से स्पीकर में कौन से कनेक्शन में लाइन आ रहा है। यहाँ देख लेता हूँ, यहाँ पर इसमें नहीं आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा है, इसमें से नहीं आ रहा है। तो गिरा मान देता हूँ तो आसानी होगा पहचानने में, है ना। और फिर हम लोग देखूंगा। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो, आप लोग सामने टच करने वाला हूँ, जो वाला चल रहा है पहले उसमें से चेकिंग करता हूँ, देखो, ठीक है। और फिर इसमें देता हूँ, कोई भी साउंड यहाँ पर नहीं आ रहा है, देख पा रहे हो, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। और डायरेक्ट आईसी से देखो तो यहाँ पर फिर भी नहीं आ रहा है। यहाँ पर गाइस, यहाँ पर मैं कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। और यहाँ पर मैं कोई भी कॉम्पोनेंट हमको नहीं लगता यहाँ पर टूटा है, सब सही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखता हूँ साउंड आया है। आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर साउंड आ चुका है, ठीक है। देखो अच्छा से देखो, और मतलब 40 होता है, ठीक है। चलो फिर
फिटिंग करके आप लोग को साउंड प्ले करके भी दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। वो भी ठीक है। और मशीन जो है बन के तैयार हो चुका है। और यहाँ पर एक तो आईसी शॉर्ट था, वो वाला चेंज कर दिया, काम बन गया। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।